लेकिन एक जो फीडिंग होती है ना, फीडिंग, अरुण भाई, वो बहुत गलत चीज़ होती है। अब हम ये स्टोरी सुनते हैं, जी वहाँ पे ये हो गया, वहाँ पे ये, वहाँ पे ऐसे हो गया, वहाँ पे वैसे। वल्लाहु आलम, ऐसा है या नहीं है। लेकिन जितना तक मैं समझता हूँ, अपने एक सूझबूझ रखता हूँ, ज़हन रखता हूँ, मेरा ये मानना है कि समुंदर में ये आवाज़ें बेसिकली हवा और पानी के टकराने से निकलती हैं। वो जो इर्तियाश पैदा होता है ना, वो एक अजीब-सी साउंड निकलती है, कभी हू हू की निकलती है, कभी आ की निकलती है। ये एक, हम अब उसको अपने लाशऊर में सोचना शुरू हो जाते हैं, ये मातम है, ये चीखें हैं, ये इंसानी चीखें हैं, ये फलाना है, ढिंगरा है। ये हमारी एक अपनी सोच हो जाए। देखिए, एक फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी से टकराएगी, फिजिक्स भी ये कहती है, फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी से टकराएगी, वो एक साउंड बूस्ट करेगी। अब वो साउंड किसी भी किस्म की हो सकती है।